माशाल्लाह से हमारा सूजी का गजनीला बन के तैयार हो चुका है देखें कितनी प्यारी लुक गई है अल्लाह बरकत दे आपके खानों में आपके जायकों में अस्सलाम बसमान आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल हमना फूड आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही स्पेशल रेसिपी सूजी का गजनीला हम बनाएंगे आज बड़ा ही मज़े का बनता है बहुत ही आसान है बनाना आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा घर बनाने के लिए अल्लाह बक्त दे आपके खानों में आपके जायकों में चलेंगे सबसे पहले ये हमने दो किलो गाजरें ली हैं इन दो किलो गाछरों को हम कद्लूकश करेंगे गाजरें आपने लाल लाल लेके आनी है, ये देखें देखें है। इससे बहुत ही गाजरें होती हैं की मकदार भी कम इस्तेमाल होती है सबसे पहले हम इतने में हमारी गाजरें कदोकश होती हैं हम एक फ्राई पैन लेते हैं उसमें हमने लिया है दो किलो दूध इसे हमने इतनी देर बॉईल करना है कि ये से डेढ़ गिलास का बच जाए खोए के लिए खोया आपको बाजार से लाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है आप घर में ही खोया बनाएं और ये बहुत ही मज़े का बनता है गाजरें हमारी कद्दूकस हो चुकी हैं अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी के आधा चम्मच इसके अंदर हम नमक ऐड करेंगे नमक के साथ इसका जायका बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है अब इसे मिक्स करना है पानी इसमें हमने बिल्कुल भी ऐड नहीं करना क्योंकि गाजरों का जो अपना पानी इसके अंदर काफ़ी होता है इसमें पानी को जमा करने की ज़रूरत नहीं है यही वजह होती है कि बाज़ लोग इसमें पानी जमा पानी ऐड कर लेते हैं इसकी तो वजह से गाजरों का जायका ख़राब हो जाता है और हलवा से इस से तैयार नहीं होता अब इसे मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे गाजरें हमारी तकरीबन कर चुकी हैं अब इसके अंदर दो चम्मच देसी घी के और ऐड करेंगे अब इसकी बनाई होगी गाजी की बुनाई हो चुकी है अब इसको हम चूल्हे से उतार लेंगे दूध हमारा तकरीबन बॉईल हो चुका है अब ये तकरीबन एक किलो बच गया है अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक कप खुश्क दूध को फ्लेम आपने मीडियम ही रखना है इसकी वजह यह है कि ताकि हमारा जो दूध है जो खोया बन के तैयार हो रहा है वो तो नीचे ना लगे अब हम इसमें एक कप सूजी का ऐड करेंगे अब इसे अच्छी तरह से पकाएंगे अब क्रीमी बनाने के लिए खोए को इसके अंदर आधा कप तकरीबन तो हम ताज़ी मलाई जो हमने उतार कर रखी होती है वो ऐड करेंगे हमारा खोया तरीबन तो बन के प्यार होने वाला है गाढ़ा हो चुका है अब इसमें चंद दाने हम के ऐड करेंगे चंद दाने जो है कोकोनट के हम इसमें ऐड करेंगे इसे ग्राइंड करने के लिए चंद बादाम डालेंगे और इसे दर सा हमने ग्राइंड करना है ग्राइंड करने के बाद इसे भी हम खोए के अंदर मिक्स करेंगे अब इस खोए में जो हमने कोकोनट और बादाम का मिक्स किया था इसे ग्राइंड किया है वो हम ऐड करेंगे चंद दाने सबज़ इलायची भी डालेंगे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हमारा खोया बनके तैयार हो चुका है कितना प्यारा इसका कलर आया है खोया हमारा तकरीबन बन तैयार हो चुका है अब इसके अंदर डालेंगे एक तप, कप आधा कप चीनी का आप अपनी जरूरत के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे फ्लेम को अब हमने हाँ बिल्कुल लो रखना है फ्लेम को ना हाई करना है ना मीडियम होना चाहिए लो फ्लेम पे हमने हाँ इसे मिक्स करना है चीनी को चीनी हमारी मिक्स हो चुकी है अब हम हाँ इसके अंदर गाजरेंटा लेंगे जो गाजरें हमने हाँ तैयार की हैं अब इसे अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे ये देखें गाजरें इसमें मिक्स हो चुकी हैं और देखें कितना ही इसका प्यारा कलर आया है ये हमारा सूजी का गजरेला जो है बनके तैयार हो चुका है अब हम इसकी गार्निश करेंगे इसे खिंगा होने के लिए रखेंगे और ये बहुत ही मज़े का बनके तैयार होता है आप घर में जो कीजिएगा अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब मत करना मत भूलिएगा और साथ में बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करते हैं ये आपकी तरफ से हमें मोहब्बत का इजहार होता है और प्यार होता है कि आप लोग हमारे वीडियोस को पसंद करते हैं इसे अब मैं ठिंगा कर लूँ और ठिंगा करने के बाद इसकी फाइनल लुक आपके साथ शेयर करते हैं माशाल्लाह से हमारा सूजी का गजनीला बनके तैयार हो चुका है देखें कितनी प्यारी लुक आई है अल्लाह बरकत दे आपके खानों में आपके जायकों में अल्लाह की रहमतें हो आप पर मुझ पर हम सब पर अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें और शेयर करना मत मतबूगा और साथ में बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे आने वाली तमाम वीडियोज़ मिलती रहें मिलते हैं नेक्स्ट अगली रेसिपी के साथ अल्लाह हाफ़िज़